प्लीज उठाए उठाए तो चलिए दोस्तों, स्वागत है आप लोगों का एक और कैंपिंग ट्रिप में। और आप लोगों को पता ही होगा कि आज फर्स्ट स्नोफॉल हो गई है और हमारे यहाँ घर में थोड़ी थोड़ी हुई है, ज़्यादा नहीं हुई है। और अभी हम जा रहे हैं कैंपिंग के लिए, जहाँ अच्छी खासी बर्फ़ है वहाँ पे हम कैंपिंग करने जाएंगे। अभी सोलो कैंपिंग हो रही है आज और मैं अभी घर से निकल चुका हूँ। अभी मेरे को बहुत दूर जाना है, मैं आपको यहाँ से दिखा देता हूँ। ये जो आपको पहाड़ी दिख रही है पूरी, इसकी परली तरफ जाना है मैंने, वहाँ पे जाके कैंपिंग करनी है। और ऊपर आपको दिख रही होगी बर्फ़। यहाँ पे जो बर्फ़ है ना, बहुत ही ज़्यादा है। बहुत ही ज़्यादा मज़ा आ रहा है मेरे को तो इस बर्फ़ में। यहाँ पे देखो भाई, कितनी अधिक बर्फ़ है, ये देख सकते हो आप। पूरा भाई अलग ही नज़ारा है यार। ये देखो पेड़ों पे बर्फ़ देखो भाई, ये जो नज़ारा है ना, बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत। फाइनली जो लोकेशन है यहाँ पे अभी पहुँच गया और यहाँ पे कुछ अपने भाई भी मिल गया है जो यहाँ पे थोड़ी मटर गश्ती कर रहे थे। और ये रही अपनी लोकेशन, आप देख सकते हो यहाँ का व्यू। और ये रहे यहाँ पे अपने भाई, यहाँ पे अभी मस्ती कर रहे थे बर्फ़ में और बहुत ज़्यादा बर्फ़ थी वहाँ तक। अभी जो है काफ़ी ज़्यादा मात्रा में जो है पिघल गई है बर्फ़। और यहाँ से कुछ आप पहाड़ों का व्यू देख सकते हो, बहुत ही प्यारा व्यू है। और नेक्स्ट कैंपिंग हम उस लोकेशन पे करेंगे। और बाकी ये देख सकते हो यहाँ का व्यू। और अभी हम यहाँ पे अपना टेंट पिच करते हैं जल्दी से। बाकी वीडियो अच्छी लग रही है तो कमेंट कर देना, बाकी बने रहो वीडियो पे। दोस्तों अभी यहाँ पे अपना टेंट सेटअप हो गया और मैं वीडियो शूट नहीं कर सका क्योंकि कैमरा बंद हो गया था। तो अभी यहाँ पीछे जो है टेंट पूरी तरह से सेटअप हो गया। अभी यहाँ पे थोड़ी देर हम बैठते हैं और एंजॉय करते हैं। और यहाँ पे और भी है हमारे साथ साथी, ये भी यहाँ पे बर्फ़ का आनंद ले रहे हैं यहाँ पे, क्योंकि ये बहुत ही बड़ा ग्राउंड है पूरा आगे से पीछे, ये देख सकते हो वहाँ। और ये पूरा व्यू देख सकते हो, बर्फ़ ही बर्फ़ है पहाड़ों के ऊपर। इधर भी काफ़ी ज़्यादा बर्फ़ है और मैं वहाँ आगे जाके आपको दिखा देता हूँ वहाँ से। भाई बहुत ज़्यादा बर्फ़। और ये देख सकते हो ये पहाड़ जो है पूरी तरह से बर्फ़ के साथ ढके हुए हैं भाई। ऊपर की ओर भी जाएंगे हम। ये जंगल देख सकते हो आप, कितना घना जंगल है। और यहाँ पे जंगली जानवर जो है, भालू वगैरह बहुत ज़्यादा। अभी यहाँ पे थोड़ी देर हम मस्ती भी करते हैं बर्फ़ के अंदर, एंजॉय करते हैं। और थोड़ी देर बैठेंगे हम यहाँ पे, निकलते हैं अपनी घर की ओर। यहाँ पे जो बर्फ़ है ये
4-4 इंच बर्फ है अभी यहाँ पे। बहुत ज्यादा बर्फ जो है वो पिघल चुकी है यहाँ पे। दो ठीक है। चल दो रुक गया फिर। हम तो रह रहे हैं, हम तो कौन दो मैं तो कैमरा के पास मत जाओ बंदूक को खतरनाक है। आ जाइए आने और बड़ चिल्ला करे बहुत तेज है भाई बंदा यो। ओए मारा लग दिया। अच्छा वो जाना ये मुझे मारे ये यार लड़की ये नहीं आ रहा है। बहुत देव लगे ना मेरी आंखें बताई। ओए हमने छपन जानी चला के ठीक है गोली आती हो नहीं रे नहीं यो काम ना लगा। ओ यो काम ना लगा। ओ तू आज आके के बोल डाल जानो मारा पीछे बाद। हाय बड़े चालू है हाथ में हाय हाय जितनी जोर से आई थी ना शामी मार उड़ो वो जाए लागा जाए लाने ओ जैकेट ला शामी उठी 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 रहनी है। चला ये देखिए रे भाई तेरा जी भाई देखा होगा ना बाबा होगा ये रे ओ थोड़ा वाला मारो यार लोग क्यों यूं ही बड़ा बड़ा चाक के मारे कौन में ये नहीं आवा पॉली इन्हें दो वीडियो भी जैसे तू साइड चले तू बोल बोल जा ये तीर क्या बोलता है यार तू उस साइड रो ना ओए साइड ही अंदर साइड से को तोखा ही लाख है खेलता खेलता हां जी सो आन बोल आया ओए दो लो ले जैसे ही नेऊंगा पीने तू बावड़ी ओए ओए ये दो है ना ये दो का पाऊ इसका दो गाड़ी से दो है ये बड़े चलो और रुक जाओ यार और रुक जा दो यार भाई दो लेना इसे फिर उसे बावड़ी ओए शामी रुक जा यार दो लेना जैसे ये फिर उसे बावड़ी वो देखो कि रखो हेलो यार मैं बेड़ा ओ मेरी अम्मा दो तो फेरा ने बचिया वो मेरा पेट आ दिया यार खा ओए मार खानी पड़ लगा यार ओ
दोस्त तो मारे आप पॉली मारा मेरा इस बखी बजे पेट पूरा आ गया भाई बहुत अच्छे वो ना भाई वो इधर नहीं यार मैं करो तुम दो ना वो फोन उठे वो अपने बाहर उसका ध्यान यार बोल मेरा फोन ले कोई अपनी वाली अल्लाह वो आले फोन वीडियो क्वेश्चन फोन करा दूर तुम दुश्मन है यार चाट कर लो यार तैयारी करने रुक जा तैयारी नहीं वो तो ये बटन लागो फिर तैयारी की जाऊं आए हां फोन में बचे आगे सीधा फोन बची आ यार अच्छा में बटन लाग ओए उती रण आने इती रण हां जा पूरा निशान लगा जड़ा को लगा काय लगा मारी जोर को लगन ऐसा मत करो मेरी जान क्या खाली बड़ी लाग दी बड़े चालू वो तो भाई हुनी ने पाना होता ऐसा मत करो मेरी जान बोले मत चश्मा लगा मेरी जान वो फोन भी आ तू मेरा फोन यार हमारा बचता नहीं यार गाड़ी शेर बजा कर वहां मेरा पसीना नहीं उड़ा ओए मारो इतना भी या सूर्या बंदो मैंने बाणी जोड़ती नहीं मार खड़ा करनी ना ऐसा मत करो मेरी जान मेरे मम्मी आया ना मेरी अम्मा रुक जाओ माय गॉड जोरी लग गया ना मेरे छाती लगी मेरी भाई बहुत ही ज़्यादा मज़ा आ गया यार अभी इतनी ज़्यादा ठंड है और हम यहाँ बर्फ़ में खेल रहे थे अभी और बहुत ही ज़्यादा मज़ा आया हमें और बहुत मज़ा आ रहा है। अभी ये स्केटिंग कर रहे हैं यहाँ पे, ये देख सकते हो यहाँ पे अभी यहाँ पे स्केटिंग शुरू कर दी है। थोड़ी देर आराम करते हैं फिर से इनकी क्लास लगाते हैं। हम इतना खेटा हमारा जीना कोई नहीं खेला। ये अपनी लोकेशन दोस्तों, अभी यहाँ पे हम कबड्डी खेलने वाले हैं और थोड़ी देर बर्फ़ के साथ जो गोले गाले मारे हमने वो तो बहुत खेल लिए। अभी हम खेलते हैं यहाँ पे कबड्डी और पीछे आप देख सकते हो ये शुरू हो गए हैं खेलना और अभी हम भी जाते हैं वहाँ पे और खेलते हैं कबड्डी। आ जाओ भाई। ये अभी हार नहीं मान रहा है ना, गांड में बर्फ डालते हैं। बस छोटे गिला हो गया था वो मुझे या मेरी पेंट 10 दिन बाद सूखनी है यार। मेरा उठा दो मुझे वो चल ऑन पे यार मेरे ले वो मैंने जान दे तू पड़ दोगे लकड़ी इसने डाल दी वो तो क्या ले हमने इन्हें खेला कबड्डी चार पुत्र मारी खरी मेरे भाई कबड्डी मार दी उन्होंने आसनों में उधर लगा पर कबड्डी नहीं कबड्डी पर जाकर पकड़ दो। चलो हो गया पंगा निकाल एक और पापा जिन्नी पे में खुली बेटा कबड्डी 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 बर्फ स्टार्ट हो ना कबड्डी मारो ये नहीं आती है।
पाई है तो खुली पाई है पान दे हमने पिछाओ सरो पिछाओ एक और पिछाओ सरो वो ने में खींच गयो जो ब्लॉक की दमाग सारी क्या है मोल से बोल के कबड्डी बहुत थोड़ा पीछे मार दे ना टप्पण दे पहले टप्पण दे कबड्डी ना इन दूर नहीं आ और मार से कान छड़ देना आपको ना कबड्डी ना वो मैं आऊं क्या गाना ना क्यों कबड्डी आई थे मैं पड़वा नहीं चाहता चल शुरू में आ जा मुंडे मैं क्या करूं तू चले जा नहीं आने तू पार्टी आटा पान शुरू में पान दे बड़ी इसमें स्लो फोन नहीं चाहिए और देखिए और ना दे लाग तो इसकी पास नहीं वो बस यार यार ठंडी बार में पानी में बस नहीं हो कर मुंह बस ओन चल जा पड़गोगे सर कार में नहीं बुझो चल चले ओन बस ऐसे ही छोड़ देंगे ब्लॉगर ओए थोड़ा दूर आ तो ये पढ़ना आता है थोड़ा हवा बंद लेके लग है ना ये बहुत दूर पड़ेगा आपको मेरे पीछे चलना बहुत दूर आइए क्या नाम ना काफी होना चाहिए हां लाते रे तो आके चला ध्यान है ना ध्यान दो चल पकड़ तुम तावड़े यार उड़ किसी बात जाते ये जान दो मार ना सब ठीक है तुम ठीक है ओ मेरी अम्मा ला एक चांस दो ये कितना है ये ड्रॉप लगा लेगा ना और इमरान करे या कि सच्ची है यार कौन छोड़ रहा मीना छोड़ ये मेरा ही मार बैठा उड़ी मीना ऐसा मत करो मेरी जान आंधे पीछे स्लो मोशन में रहो सारा स्लो मोशन डाले क्यों चली आजा पीछे ही आजा पेड़ पे मेरा कुछ रो है चला रहा एक बढ़िया ओके पीछे आ जाओ वर्का यार ये बहुत देर है यार और सुनो एक्शन कौन हमें किंग में स्केटिंग मारी पीछे हमारी स्केटिंग किसने देखी है स्केटिंग मेरी हुन चाकने उड़ाया हुन चाकने के रेड नहीं मत ऊपर बजा भूत पीछे आओ बिना टच नहीं तू साइड है भाई ठीक है भाई उड़ा मैं यार तू बात कर आ जा कौन आया मेरे को हां रखो ना यार बिना छोड़ भाई ये पीछे छोड़ भाई है छोड़ पीछे भाई है पीछे भाई आगे भाई नहीं कौन नहीं है तू मैंने रावड़ है तू मेरे को यार तू पूरा हो समझ दो आ गए और महाराज चला जार चला दे मेरे जान हेलो तू देख मारना बंदा ना चला
हेलो गाइस, देखो ना ये कैसे खेल रहे हैं कबड्डी। ओए चलो नहीं यार, मैं बना ओए इसमें तो लिया मैं कौन बोला ना मेरी जान चले द्वारा चले सुनो चले मैं होना मेरा कुछ क्यों नहीं देखियो क्या पाउडर गिरा काट लगी हो देना लगा हमें कैश तो मैं तो रामे कैश काट लूंगा आ जाओ ओए गाड़ी छोड़ यार ओए बस हो गई यार वो ना मत लोग आ जा ओए यार दोस्तों अभी कबड्डी खेल रहे थे यहाँ पे बर्फ़ में और बहुत ही ज़्यादा मज़ा आया यहाँ पे कबड्डी खेल के। और यहाँ पे अपने भाई बंधु भी थे, उनके साथ खेल के बहुत ही मज़ा आया। और अभी ये भी निकल रहे हैं घर को और शाम के 5 बज गए और हम भी सोच रहे हैं कि हम भी निकल जाते हैं घर को, क्योंकि अभी बहुत दूर जाना है। कम से कम मेरे को यहाँ से 2 घंटे लग जाएंगे घर के लिए। सो बाकी ये अपना कुछ टेंट यहाँ पे और ये इस प्रकार का टेंट यहाँ पे, और ये बहुत ही खूबसूरत यहाँ पे नज़ारा है भाई। जो आज हमने एंजॉय किया ना, वो कसम से आज तक मैंने कभी नहीं किया एंजॉय इतना, और बहुत ही ज़्यादा मज़ा आया। तो उम्मीद है आप लोगों ने भी बहुत एंजॉय किया होगा वीडियो को। बाकी अभी हम थोड़ी देर यहाँ पे टाइम स्पेंड करते हैं और निकलते हैं फिर घर की ओर। दोस्तों आज की कैंपिंग यही थी। हम किसी दिन यहाँ पे नाइट कैंपिंग करने वाले हैं और ग्रुप कैंपिंग करेंगे हम यहाँ पे। तो आपको ये फर्स्ट स्नोफॉल कैसी लगी और कैसा लगा ये वीडियो, आपको कमेंट करके ज़रूर बताना। और ऐसी ही अच्छी वीडियो के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। मिलते हैं किसी न्यू वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय।